अल्मोड़ा के सिमकरी मैदान में बीजेपी की चुनावी सभा बारिश की भेंट चढ़ गई। रैली में बीजेपी के स्टार प्रचारक स्मृति ईरानी और प्रदेश के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र रावत को पहुंचना था। रैली शुरू होने से पहले बारिश ने ऐसा खेल बिगाड़ा कि लोग रैली स्थल से भागते हुए ही नजर आए। मंच से बीजेपी नेता भीड़ को रोकने की अपील करते रहे।